मम्मा दादी वाली आइसक्रीम खाते हैं। चलो अनाया। नो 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 नो। अनाया फ्रिज को तो लॉक कर रखा है, चलो चाबी लेके आते हैं। शोर मत करना अनाया। ठीक है मम्मा। मम्मा आराम से, जल्दी से आइसक्रीम निकालो मम्मा। ये देखो अनाया मिल गई। ये जल्दी चलो मम्मा खाते हैं। हाँ आ जाओ। यम्मी। हाँ अनाया ये तो बहुत यम्मी है।